नमस्कार दोस्तों। क्या आपने नोटिस किया है कि जब हम छींकते हैं हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। दरअसल छींकते समय हमारे शरीर में एक बहुत तेज एयर प्रेशर बनता है। ये प्रेशर इतनी स्पीड से बाहर निकलता है कि दिमाग आंखों को तुरंत बंद करने का सिग्नल भेज देता है, क्योंकि दिमाग को डर होता है कि तेज हवा या धूल के कण आंखों में न घुस जाए। यानी आंखों का बंद होना हमारी सुरक्षा के लिए एक प्राकृतिक रिफ्लेक्स है। इसको कहते हैं स्नीजिंग रिफ्लेक्स। ऐसी ही रोचक जानकारी के